महाराष्ट्र के राजनीति में हर वक्त यह देखा गया है कि जो भी कोई बड़ा नेता असफल हो जाता है अपनी राजनीति सियासत में तो वो शरद पवार का नाम ले लेता है अब इन लोगों ने मराठाओं को पिछले एक साल से नचाया है कहा है आज देंगे कल देंगे परसों देंगे हमारे मुख्यमंत्री तो स्वयं जाके शिवाजी महाराज के ऊपर हाथ रख के आए चौबीस तारीख को दे देंगे अब जब उनको पता चल रहा है कि हम दे ही नहीं पाएंगे जो हम पहले से कह रहे थे कि संविधान संविधानिक प्रावधान ऐसे नहीं है जो तुम किसी जाति को इतने जल्दी आरक्षण दे सको आपको लोकसभा से कुछ लाना पड़ेगा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का इंदिरा इंदिरा साहनी वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो केस है उसमें रिजर्वेशन कितना होना चाहिए तय किया गया है तो अब ये नहीं देख पा रही है गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने फंसा डाला सबको इधर भुजबल जी के माध्यम से ओपीसी ओपीसी समाज को घबराया उनको रस्ते पे लेके आए लाखों की भीड़ जमा की अरे उनका कुछ होने वाला ही नहीं था उनके आरक्षण को कौन हाथ लगाने वाला था इधर एक तरफ मराठाओं को आरक्षण देंगे लाखों की भी जमा करते थे ये दोनों मुर्गे ये भाजप ने लाए थे ये मुर्गे और ये दो मुर्गे दो एक नेक दूसरे से लड़ रहे थे उनके लड़ने से कुछ नहीं होगा लेकिन ये महाराष्ट्र को अंगार लगेगा तो पानी कहां से लाओ सिर्फ पनीर के कार्यकर्ता की ये कहती शराब वाली वजह से ही युद्ध क्या शराब वाली की वजह से ही आरक्षण भी हो पा रहा है ऐसा पॉलिटिकल स्कैम है सर तो यानी शरद पवार की ताकत आज भी महाराष्ट्र में है, है और उनकी चलती है ऐसा फडनवीस का कहना है मुझे नहीं लगता कि फडनवीस जी ये गए होंगे कि आज के तारीख में भी शरद पवार के जी के वजह से आरक्षण ले आर, आरक्षण मिलने वाला है और देने वाला ये कहता है कि आप शरद पवार जी को लेके आइए मैं आरक्षण देता हूं तो मैं बिना उनके पूछे समझे जाने महाराष्ट्र को आश्वासित करता हूं जहां भी फडणवीस कहेंगे कि ये आदमी आरक्षण देने को तैयार है अगर शरद पवार जाएंगे तो, तो शरद पवार वहां पे समाज के लिए जाएंगे फिर वक्तव्य आरक्षण शरद पवार साहब ने विरोध किया वक्तव्य शरद पवार मराठा आरक्षण का विरोध के दाखवा अपन अयशस्वी हो असं दिसल्यानंतर दुसऱ्याच्या अंगावरती डोक्यावरती नारळ फोडणं ते, ते, ते पहिल्यापासून कामच आहे त्यांनी मला एकदा दाखवावं हो की शरद पवारांनी मराठा आरक्षणाला विरोध केला आहे उगा शरद पवार आप, आपल्याला जमत नाही ना आता तुम्ही धनगरांना आरक्षण देणार होते ते जमलं नाही तुम्ही लिंगायत समाजाला आरक्षण देणार होते ते जमलं नाही तुम्ही मुस्लिम मुस्लिम बांधवांना ते आरक्षण देणार होत नाही आरक्षण दिलं तर पॉलिटिकल पौ, पौ, प्रोग्राम खराब होतो ना का आम्ही मुसलमान विरुद्ध आहोत हाच तर बीजेपीचा अजेंडा आहे म्हणजे तुम्ही दिलेली प्रत्येक आश्वासन फेल झाली कोणामुळे झाली शरद पवारांमुळे मोठेपणा घ्यायला जाता तेव्हा आहेत शरद पवारांची आठवण अर्ध्या कामाचं जे उद्घाटन केलंय तेव्हा नाहीत नाही तुम्हाला शरद पवारांची आठवण हे सगळं काम शरद पवार साहेबांनी सुरू केले तेव्हा आता मराठा आरक्षणाच्या बाबतीत कात्रीत सापडलेले शिंदे सरकार आणि त्याच्यातले उपमुख्यमंत्री हे आता शरद पवारांचं नाव घेते लोकांना माहिती आहे शरद पवारांचा आहे याच्यात काही एक संबंध नाही सुब्रात यांच्या विरोधात देखील अशा प्रकारचे वक्तव्य केले जातात दरवेळेस काय सांग काय वक्तव्य केले जातात